गाइस यह बूढ़ी माँ इस सैंडल में ही मैगी बना के खाने लगती है। तभी इनका बेटा आता है, इनके ऊपर गुस्सा करके यहाँ से चला जाता है। तभी पीछे से इनकी बेटी देख लेती है और उसको बहुत ज्यादा बुरा भी लगता है। फिर ये लड़की एक लकड़ी लेती है और उसके ऊपर डिजाइन बनाना शुरू कर देती है। यह लड़की अपनी माँ को लकड़ी से कुछ तो बनाकर देना चाहती थी। शायद से दोस्तों अभी आपको कुछ समझ नहीं आ रहा होगा कि आखिर ये लड़की इस लकड़ी से क्या बना रही है, लेकिन आप मेरा विश्वास मानो कि लास्ट में जाके ये लड़की ऐसी शानदार चीज बना देगी जिसे देख आपके होश उड़ जाएंगे। तो वो शानदार चीज देखने से पहले अगर वीडियो थोड़ी पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर से कर देना और चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर से कर देना। ये लड़की अपनी माँ को इस लकड़ी की मदद से एक बाउल बना के दे देती है, जिसे माँ बहुत ज्यादा खुश हो जाती है और उसको थैंक यू बोलने लगती है।